हेलो दोस्तों, कैसे हो सब। आई होप सब अच्छे होंगे। सो वेलकम करता हूँ आप सब लोग का मेरे इस नई नवेले व्लॉग पे। तो अभी हम जा रहे हैं मदयन वैली। तो वहाँ पर जो चेल होते हैं वहाँ पर जाते हैं, वहाँ जो है एक्सप्लोर करते हैं कि वहाँ पर क्या है। तो मैंने तो सुना है कि वहाँ पर जो है एक फ़िश फार्म होते हैं, ट्राउट फिश जो होते हैं, और एक पार्क भी है। तो चले हम वहाँ पर जो है देखते हैं कि जो है लोकेशन कैसा है। तो बस देखते हैं कि आप लोग को भी इनवाइट करते हैं कि आप लोग वहाँ पर आए। फिर जो है पहले जो है हम देखते हैं कि वहाँ पर क्या है। तो बस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें और बस एंजॉय करें सेम व्लॉग्स को। सो चले स्टार्ट करते हैं। अभी हम पहुंच गए मदयन वैली, और मदयन में चेल वैली। तो चेल में जो है अंदर क्या है, मछलियाँ है, बहुत मछलियाँ है, ट्राउट मछलियाँ है। और अभी ये बंदा कह रहा है कि हम जो है आज मछलियाँ खाने वाले हैं। चलिए इसके साथ मछलियाँ खाते हैं। और ये जो है भूखा भी है तो हम भी खाते हैं थोड़ा सा। ये ट्राउट मछली जो है ना काफी अच्छे। और ये शीशे बंद कर दे, लॉक कर दे, ये लॉक करेंगे। अरे ये बिस्कुट खाने हैं, खाओ। ओके ओके। इस भाई ने मेरे को ये रिव्यू दिया है, ये रिव्यू दिया है, ये रिव्यू वाला है। ये अभी भूखा है ना, तो इस पे थोड़ा सा गुजारा खिला रहा है। तो भूखा है ना, अभी इस पर थोड़ा सा गुजारा करे। ओके, अब अभी हम इससे गुजारा करेंगे इंशाल्लाह। अभी अब एक पहचान वाला जाने वाले मिल गया और वो अभी सिर्फ मुकम्मल करता है। ये तो हम ठीक है। हाँ जी, बेस्ट इलाका, द वन एंड ओनली मदयन वैली। ओके, इधर से आप पीछे देखिए, ये बंदा है यार। मेरे को बहुत भूख लगी है यार। ये ज्यादा भूख लगी है। ये भाई कह रहा है कि मैं आपको मछली खिला रहा हूँ, पर वो एक पहचान वाला मिल गया। मेरे ख्याल से वो खाना खाएंगे हम लोग। मछली खाने के लिए जाते हैं, ठीक है। चले खाते हैं, मछली भी देख लेंगे, जिंदा मछली। हाँ, मछलियाँ। और ऊपर से पहाड़ तो हम देख रहे हैं, पहाड़ और इधर से है, उधर से है।
دل نشتك اوكي جندي यार तो लक्षित हिमाल लग जबी बस तो आगे जाए तसम वाला इस बंदे को। सो इलाका बेस्ट है और साथ में उधर जो है एक पार्क भी था, लेकिन अभी वो ख़त्म हुआ है। और बस देखते हैं क्या यहाँ उधर बहुत जो है तबाही हुई है। गुलखान उधर बैठ गया, टिके वगैरह खाते हैं। हाँ गुलखान, गुलखान يوسف قولي لا تفتنوا إذا الزمرة بالدماغ بس تبغى بيمرة ما تيجي نقول شحندر دول ما نخرب अभी इसको देखो। आय। बड़ा स्टैंड मोड सर रिश्ता है ना। हम गट तक मायने बोलते हैं चलो सो अभी इधर जो है अंदर हम आप लोग को दिखाने वाले हैं मछलियाँ। तो देखे कि इस पर अभी इधर जो है जाल बिछा हुआ है, नीचे देखे। ओके सो बस आप लोग को दिखा देते हैं अंदर से। ओके तब ये बंद है यार, पता नहीं बंद क्यों है। ओके आगे चलते हैं। उधर जो है ये खुला हुआ है, तो देखे अब ये खुला हुआ है उधर से देखे, लेकिन उस जाल में जो है ना हम दिखाने वाले हैं। हाँ इधर जो है ये खुला हुआ है, तो चले देखे अंदर से। हाँ इसमें है, इसमें ये है एक मछली। ओके अभी ये चल रही है अंदर से। इतनी बड़ी बड़ी मछलियाँ है ना कि बस आप सोचते हैं कि यार इतनी बड़ी मछलियाँ। तो अभी किधर गया? तो आप देख सकते हैं यहाँ पर बहुत ज़्यादा मछलियाँ हैं। ओके ये तो बड़ा पड़ा हुआ है, नीचे देखे ये तो बड़ा है। सामने वाला अगस्तर है। मंगोले टेलर कर। हाँ अभी आप देख रहे हैं हम बाठान पर क्या करते हैं ये हैंगिंग गड़न दे दो हैंगिंग को गड़न दे दो झूला झोला ना झूला जावना करते हैं झूल रही है वो। हाँ झोला
सो جوله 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 सीटा يلا كده انت يا جماعه